Let's talk about Human Development Report. In this edition, we are going to talk about Human Development Report. I would say most important when you talk about your poverty and development, these all the chapters, all the lectures are important for the exam point of view. This Human Development Report was launched by Amartya Sen of India, Amartya Sen and Mehboob-ul-Haq. He is a Pakistani economist. He is an Indian economist. When we meet outside, we meet on a neutral turf, let's say in USA, UK or some other country. Yes, we work together. We have that special bond that we are coming from far off land, that is your Indian subcontinent, right? These people, they have developed this report in 1990. In 1990, this report was launched by these people, economists Amartya Sen and Mehboob-ul-Haq. And you may be knowing these people's contribution, Amartya Sen's contribution in development economics is immense, right? This is basic thing about Human Development Report. Human Development Report is launched by UNDP, United Nations Development Program. These are the basic things that you should know, and certainly you would be knowing. Lekin, wait for some time. I will explain you the calculation of this index importance. Yes, how you find out whether some country is developed or not developed or less developed. Now, how do you answer this question? If someone tells you that this country is not developed, or that country is developing, or some other country is least developed, LDC. Now, what method have you used to find out that country is developing and some country is developed? You have to bring in objectively the score in Human Development Index. So for that, we need to know Human Development Index. Human Development Index is the index that is being Human Development Index is the index that ranks the countries in terms of their level of development. And they also give, under this index, we also give, not we, UNDP gives a score to individual countries. So there are two things. Aap exam dete do cheez aati hai na, ek to marks aata aapka. मार्क्स को ये लोग अच्छे इंग्लिश में स्कोर बोलता है. यू गेट स्कोर एंड देन यू गेट रैंकिंग. व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट? बोला सर दोनों इम्पोर्टेंट. रैंकिंग भी अच्छा होना चाहिए, स्कोर भी अच्छा होना चाहिए, राइट? सो वील फाइंड आउट वेयर इंडिया स्टैंड्स. हमारे आस पड़ोस के लोग किधर स्टैंड करता है. व्हाट इज आवर पोजिशन इन ब्रिक्स, राइट? हु इज एट द टॉप? दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू फाइंड आउट. एंड ऑल्सो थीम्स ऑफ द ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट, सो दैट इफ देर इज एनी क्वेश्चन ऑन a theme related question, we would be able to tackle it. I will also talk about the calculation. Let's come to the point. Human Development Index talks about three things. There are three dimensions. Wahi dimensions jo multidimensional poverty wale the, health, education and standard of living. Apni notebook mein likhte chalo, and standard of living. Notebook nahi hai to screenshot le lo, iska PPT bana lo separate. हेल्थ एजुकेशन एंड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. लेकिन स्क्रीन शॉट में तो मैं देखूंगा ना आपको पीपीटी के अंदर. बार बार देखना चाहते तो देखो भाई, कौन मना कर रहे. हेल्थ एजुकेशन एंड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. नाउ अंडर दिस ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, हेल्थ में एक चीज से ये लोग हेल्थ मेजर कर लेता है. हेल्थ का सारा डायमेंशन, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ. किससे? लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ. Life expectancy at birth is nothing but it captures all health related infrastructure, health facilities, health conditions, everything is captured. भाई कितना जिएगा इंसान उससे पता लग जाएगा. नंबर वन, उसको सही मेडिसिन मिल रहा है नहीं मिल रहा है. नंबर टू, उसकी मॉम का हेल्थ सही है कि नहीं है. न्यूट्रिशनल फैसिलिटीज आर गुड और नॉट. इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी मैकेनिज्म इज देयर और नॉट. एयर क्वालिटी इज कैप्चर्ड. योर हॉस्पिटल क्वालिटी, मेडिकल डॉक्टर क्वालिटी, एवरीथिंग इज कैप्चर्ड. तो दिस लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ कैप्चर्स एवरीथिंग रिलेटेड टू हेल्थ अकॉर्डिंग टू ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स. वॉट अबाउट एजुकेशन? एजुकेशन का दो चीजें जिससे एजुकेशन ये लोग मेजर करता है. दीज आर मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग,
दीज आर मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग एंड स्कूल एक्सपेक्टेंसी. मीन मतलब एवरेज ईयर्स ऑफ स्कूलिंग, मीन बोले तो एवरेज ईयर्स ऑफ स्कूलिंग. भाई हम एडल्ट लोग जो है उनका एवरेज ईयर्स ऑफ स्कूलिंग क्या है. और नंबर टू एरिया इज योर स्कूल एक्सपेक्टेंसी. स्कूल एक्सपेक्टेंसी, इस इंडेक्स से आपको यह फायदा हो जाएगा, आपको कुछ कुछ डेटा और मिल जाएगा कि इंडिया में मेन ईयर ऑफ स्कूलिंग क्या है, स्कूल एक्सपेक्टेंसी क्या है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है. सो दीज डेटा कैन बी यूज फॉर आंसरिंग अदर क्वेश्चन. फिल्टर की तरह काम करेगा ना ये, सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके आपको डालना है किसके अंदर, वन थिंग और दी अदर. एजुकेशन में मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग एंड स्कूल एक्सपेक्टेंसी एंड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इज कैप्चर्ड बाय योर ग्रॉस नेशनल इनकम पर कैपिटा. यहां लिख लो पर कैपिटा, ग्रॉस नेशनल इनकम पर कैपिटा, ग्रॉस नेशनल इनकम. पक्का पर कैपिटा ग्रॉस नेशनल इनकम. हेल्थ लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ याद रहेगा. एजुकेशन मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग, स्कूल एक्सपेक्टेंसी, दो चीजें देखो कितना पढ़ा लिखा लोग है उनका एवरेज कितना है, दैट इज योर मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग. और जो आज बच्चा स्कूल जाने का उम्मीद कर रहा है उसको कितना उम्मीद है कि फॉर हाउ मेनी ईयर्स हाउ मच एजुकेशन इज गोइंग टू कंप्लीट, वो पता लग जाएगा. इससे कैप्चर हो जाएगा योर नंबर ऑफ स्कूल्स, स्कूल्स क्वालिटी, पॉवर्टी भी कैप्चर हो गया. मैं तो कहता हूं यहां इफ समवन इज पुअर दे विल नॉट बी एबल टू सेंड देयर किड्स वॉट टू दी स्कूल आफ्टर लेट्स से सेकेंड और थर्ड ग्रेड, राइट, फिफ्थ ग्रेड फाइन, सिक्स्थ ग्रेड, एट्थ ग्रेड नाउ इट इज इट्स फ्री, सो वट अबाउट नाइन्थ क्लास. सो स्कूल एक्सपेक्टेंसी इज ऑल्सो कैप्चर्ड हियर. ठीक है, दिस रिमेंबर दिस थिंग फॉर प्रीलिम्स, दिस पर कैपिटा ग्रॉस नेशनल इनकम इज मेजर्ड इन योर परचेजिंग पावर पैरिटी. दिस इज मेजर इन योर परचेजिंग पावर पैरिटी. ये पीपीपी में मेजर होती है, याद रहेगा. ओके, लेट्स मूव अहेड. बिफोर वी फाइंड आउट द इंडियाज रैंक, इंडियाज स्कोर, पहले एक बात जान लो, जो थीम्स क्या थी इस साल की, थीम्स क्या, थीम क्या थी, थीम ऑफ 2015 ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट, इट वॉज थीम वॉज रीथिंकिंग वर्क, याद रख लेना ये, रीथिंकिंग वर्क फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट. अरे काम की बात किस में की है इन्होंने 2015 में, इतना याद रहना. काम की बात की है 2015 के अंदर, 2014 में थी सस्टेनिंग ह्यूमन प्रोग्रेस. 2014 वाज योर सस्टेनिंग ह्यूमन प्रोग्रेस, मतलब ह्यूमन प्रोग्रेस हुई तो है उसको सस्टेन करना है. ये 2014 रिपोर्ट कहती है सस्टेनिंग ह्यूमन प्रोग्रेस, रिड्यूसिंग वल्नरेबिलिटी एंड बिल्डिंग रेजिलियंस, रिड्यूसिंग वल्नरेबिलिटी एंड बिल्डिंग रेजिलियंस. तो क्या बोलता है ये, रिड्यूसिंग वल्नरेबिलिटी एंड बिल्डिंग रेजिलियंस. वल्नरेबिलिटी से कुछ याद आया, एसआर हासिम नहीं आता है, कमेटी पॉवर्टी, अरे नहीं याद आता तो वापस जाके थोड़ा रिवीजन करो उसके बाद पढ़ो. क्या डिसाइड कर लिया कि आज ही सारा वीडियोस लेक्चर तीन चार लेक्चर खत्म करना है, गो स्लो बेबी, स्लो जाएगा तो सब समझ में आएगा. इस माइंड के ऊपर ज्यादा बर्डन डालेगा तो ये माइंड बोलेगा अब लो मैं तुमसे बदला लेता है. ये माइंड दिस हैज द स्पेशल कैपेसिटी टू ब्लॉक एवरीथिंग. माइंड कैन ब्लॉक रियलिटी मैन, this mind can block storm, storm is there but your mind will no, there is no storm, to nahi hai. Aur mind keh diya na storm nahi hai to nahi hai, Amitabh Bachchan ki tarah thand nahi hai to thand nahi hai, yahan se feel karega to thand hoga, nahi feel karega to idhar se kuch nahi hoga, garmi bhi feel karega to hoga. Okay, ab bhashan baji kam. 2013 teen saal ka theme jaan lo. 2013 was the rise of the south, the rise of the साउथ, साउथ मतलब साउथ इंडिया नहीं, अन्ना भाई नहीं, जयललिता और हमारी अन्मा चिन्नम्मा नहीं. राइज ऑफ द साउथ मीन्स साउथ इज अ टर्म दैट इज यूज्ड फॉर डेवलपिंग कंट्रीज,
ये आईआर में तुम लोग पढ़ेगा, साउथ इज अ टर्म दैट इज यूज फॉर डेवलपिंग कंट्रीज, द राइज ऑफ द साउथ, सस्टेनिंग ह्यूमन प्रोग्रेस 2015 का रीथिंकिंग वर्क. नाउ रीथिंकिंग वर्क मीन्स वॉट, यू सी कम टू 2015, आई टॉक अबाउट दिस. रीथिंकिंग वर्क इज वॉट, यू सी देर इज अ द रिपोर्ट सेज दैट वर्क इज डिफरेंट फ्रॉम योर जॉब. सवाल पूछ सकता है यूपीएससी थीम के ऊपर, वॉट डू यू अंडरस्टैंड बाई वर्क, हाउ इट इज डिफरेंट फ्रॉम योर जॉब, वॉट आर योर व्यूज, कुछ भी घुमा फिरा के कैसे बात करेगा. वॉट शुड गवर्नमेंट डू इन टर्म्स ऑफ प्रमोटिंग वर्क. यू सी जॉब इज, अगेन आई से, जॉब इज मोनोटोनस इन नेचर. जॉब इज समथिंग दैट इज फोर्स्ड अपॉन यू. जॉब इज 9 to 5, याद करो. सब जॉब वाला क्या होता है, एक तरह का शर्ट पहनता है, अंदर डालता है, आगे वो गले में कुछ लटका के दे गो टू वर्क, वहां बॉस के गाली सुनता है, देन कम बैक. हमें लगता है वर्क पे जा रहा है, दे आर गोइंग फॉर अ जॉब. वर्क इज नथिंग बट इट इज द रिफ्लेक्शन ऑफ इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस ऑफ मैनकाइंड. वर्क इज ब्रॉड इन नेचर. वर्क इज ब्रॉड, जॉब इज 9 to 5 कनोटेशन. Work is you have the freedom, and the report says that the time has come when the technology has unleashed the ways. This is the era of technology, and technology has unleashed, technology has ensured that there is a lot of freedom in terms of opting for your hobby as the economic activity, that is your work. Let's say someone is running a YouTube channel on, let's say, your fashion YouTube channel. I see many of the YouTube channels are there. They talk about the style. They talk about, let's say, teaching guitar. That is work. But that person does not have a job. So it says that we need to recognize work. We need to promote work. This should be the next strategy to bring many people out of, you see, the sufferings, the economic chains which are there. So let's unleash the freedom by recognizing the work, the broad aspect of economic life of human being. What we are talking about? We are talking about Human Development Report, latest 2015 report. This 15 report talks about your work. This is the theme, rethinking work. What else? Let's come to the India and ranking. 2015, India's ranking was 130. यही है, हम तो 100 के आसपास भी नहीं आता है. 130 is a ranking, right? What about India's score? India's score was 0.609. Just first division बना है. This score is out of 1. भाई ये जो score होता है ना, this score is out of 1. Out of 1, a country scoring 0.609, this is India. ठीक है, याद रहेगा. What else? और क्या जानना है इंडिया के बारे में? India's life expectancy मतलब health, life expectancy is 68 years. It means a person taking birth in India is going to, most likely is going to live 68 years. School expectancy in India is, लिख लो अगर लिख सकते हो तो, school expectancy in India is 11.7. Mean years of schooling, यानी average years of schooling in India is 5.4. मतलब जो पढ़ा लिखा है उनका average schooling 5.4 है, but आज जो बच्चा पढ़ने जा रहा है उसका उम्मीद है कि वो 11वीं पास minimum रहेगा. And India's ये लिख लो 5,500. This 5,500 is dollar PPP based gross national income. This reflects your क्या standard of living. This reflects your standard of living. ये data है हमारा India का, given in the notes. India का score याद रहेगा 0.609. India का rank is 130. Who is at the top? Norway is at the top. Bottom पे कौन है? हम नहीं, losers को हम याद नहीं रखते. So Norway is number one is your Norway, then your Australia, Norway,
ऑस्ट्रेलिया, स्विट्जरलैंड, डेनमार्क, यही भारी भारी कंट्रीज है सब, जो फिल्मों में आती है, जो फिल्मों में आ गए, डेवलप्ड कंट्री है, स्पेशल फिल्मों, रोमांटिक फिल्मों में, ये गुंडा उंडा वाली फिल्मों, मतलब डेवलपिंग कंट्री है, और ड्रग रिलेटेड, क्राइम रिलेटेड फिल्में, मतलब एलडीसी है, राइट? दीज आर एट द टॉप. अनदर क्वेश्चन, द कंट्रीज आर डिवाइडेड इनटू हाईली डेवलप्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है वो कहती है सम कंट्रीज आर हाईली डेवलप्ड, देन अदर कंट्रीज आर डेवलप्ड, देन अदर कैटेगरीज डेवलप्ड, अदर कैटेगरी डेवलपिंग, एंड आपने सुना होगा एलडीसी, लो लिस्ट डेवलप्ड, लिस्ट डेवलप्ड कंट्रीज, या लो लेवल ऑफ डेवलपमेंट, राइट? लो लेवल ऑफ डेवलपमेंट कंट्रीज, एलडीसी. ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इफ ए कंट्री इज स्कोरिंग मोर देन 0.8, दिस स्कोर इज आउट ऑफ वन. आई से दिस स्कोर इज आउट ऑफ वन. इफ ए कंट्री इज स्कोरिंग मोर देन 0.8, दैट कंट्री वुड बी कंसिडर्ड हाईली डेवलप्ड. इफ ए कंट्री इज स्कोरिंग 0.7 टू 0.79, दैट इज यूर लेस देन 0.8, सो 0.7 टू 0.8, दिस कंट्री वुड बी कंसिडर्ड डेवलप्ड. चाइना यहां है, चाइना इज अ डेवलप्ड कंट्री अकॉर्डिंग टू ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स. नाउ डेवलपिंग कंट्री इज योर 0.55 टू 0.69, यानी 0.7 और 0.55 के बीच जो कंट्री है वो डेवलपिंग कंट्री है. सो बाई यूजिंग HDI, इंडियाज स्टैंड इन टर्म्स ऑफ योर, दिस इज इंडिया इज डेवलपिंग कंट्री. याद रहेगा भाई, इंडिया का स्कोर क्या है? 0.60 है ना, 0.60 यहां आता है तो इंडिया इज डेवलपिंग. इफ सम कंट्री इज स्कोरिंग लेट से 0.72, दैट कंट्री वुड बी कॉल्ड डेवलप्ड. इफ सम कंट्री इज स्कोरिंग 0.89, दैट इज योर हाईली डेवलप्ड कंट्री, जापान जैसी कंट्री. ओके, इसके अलावा एक और चीज, व्हाट इज इंडियाज रैंकिंग इन ब्रिक्स? ब्रिक्स में हम कहां स्टैंड करते हैं? ब्रिक्स में कौन कौन सी कंट्री है? ब्राजील, रसिया, बोलो मेरे साथ, बोलो, सो क्या गए? ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना एंड साउथ अफ्रीका. What is the ranking of these countries? This is at 74. This is 50. India ko to hum jante hi hain, 130. China is at 90. Ye hai 116. Ye sirf 75 hai. Make the correction please. Brazil is 75. Now if you have to order these countries from highly developed in terms of your BRICS, so BRICS, Russia is developed, then any other country, then after Russia you have Brazil, after Brazil you have China, then your South Africa, then your India. So in terms of development you can call it RBCSI. ये order याद रख लेना for the exam point of view. बिकॉज ऑर्डर में लास्ट में तो सब इंडियन ही है, ये देख लेना, तो ये आई याद रखने में जरूरत नहीं है. मतलब यू सी कितना बुरा लगता है, हंसना पड़ता है कि हम लास्ट में, सो शेमफुल इट इज, राइट? दिस कंडीशन इज शेमफुल, उसके ऊपर हम हंस रहे हो, वो भी थोड़ा बहुत शेमफुल है, करें क्या? यस वी आर डूइंग आवर पार्ट, एंड टाइम इज नॉट इन आवर फेवर पॉलिटिशियन में से. रसिया इज एट नंबर वन, हमारा डेवलपमेंट है ये, मतलब अंधों में काना रहने वाला बात है. रसिया नंबर वन है, अब रसिया का कंपेयर दूसरी कंट्री से करेंगे तो रसिया हो जाएगा फुस, राइट? देन योर बीसीएस, बीसीएस याद रख लेना, ब्राजील, चाइना, साउथ अफ्रीका. व्हाट एल्स डू यू विश टू नो? अब बांग्लादेश पाकिस्तान का तो रैंकिंग बताने से रहा मैं आपको, बांग्लादेश पाकिस्तान का रैंकिंग क्या होगा? 142 है बांग्लादेश, 142 एंड पाकिस्तान इज 147. को खुश होने की जरूरत नहीं है, वी आर इन द सेम सेम कंडीशन. 147 और 130 में देयर इज नो डिफरेंस, सॉरी लास्ट बेंच वाला है, अगर क्लास को आप
इन टर्म्स ऑफ मार्क्स बिठाते हैं तो. लास्ट एंड इंपॉर्टेंट थिंग, व्हाट इज द मेथड ऑफ कैलकुलेटिंग एचडीआई? व्हाट इज द मेथड ऑफ कैलकुलेटिंग एचडीआई? कैसे कैलकुलेट करते हैं? जैसे आपने लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ कैलकुलेट करना है या कुछ भी कैलकुलेट करना है, तो कुछ नहीं है, ये लोग क्या करते हैं, एक फॉर्मूला यूज करते हैं, एक्चुअल वैल्यू माइनस मिनिमम वैल्यू डिवाइडेड बाय मैक्सिमम वैल्यू माइनस मिनिमम वैल्यू. दिस इज द फॉर्मूला. This is the formula. If the score on this formula for each and everything, for health के लिए life expectancy है, so you find out for life expectancy, let's say India का आपको पता करना है, so India's life expectancy is 68, right? तो so, India का life expectancy value 68, minimum value क्या रखा जाता है? Let's say 20, divided by maximum value. कौन सी country ने maximum score किया है? Let's say Japan has scored 84 years or minus minimum. जो भी स्कोर आता है, दैट स्कोर इज रिफ्लेक्शन ऑफ द रियलिटी और डेवलपमेंट लेवल इन दैट इंडिकेटर. तो हेल्थ का आ गया आपके पास, हेल्थ का मान लो कुछ भी आया एक्स, राइट? एजुकेशन में दो आएगा, दो का एवरेज निकाल के पता लग जाएगा वाई, एंड देन कम्स योर फाइनल इनकम. इनकम में भी सेम फॉर्मूला यूज होगा, एक्चुअल वैल्यू माइनस मिनिमम वैल्यू, बट दे डू नॉट टेक द इनकम, बट दे टेक द लॉग वैल्यू. यहां इनकम में क्या लेते हैं? लॉग वैल्यू लेते हैं. ये आपको जानने का जरूरत नहीं है, आपको कुछ काम में नहीं आएगा ये. एक्चुअली लॉग ऑप्शनल अगर आपका नहीं हो इकोनॉमिक्स तो, बट मैं बता देता है कि लॉग वैल्यू लेता है इनकम का. व्हाई? बिकॉज लॉग वैल्यू से जो है, इट इज इजी टू फाइंड आउट दैट इफ द इनकम राइजेस, द सब्सिक्वेंट राइज इन द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इज नॉट दैट मच. सो इफ आई से that someone earning 1 lakh rupees, बात को सुनना, ये लोग वो कुछ नहीं होता है. Someone is earning 1 lakh rupees and someone is earning 2 lakh rupees. दो जने हैं. It does not mean that 2 lakh rupee earn करने वाले का life standard is double than one person who is earning 1 lakh rupees. इसलिए log value क्या होता है ना, मतलब double होता तो इस तरह से, see, per capita income is the proxy. It is a proxy for standard of living. Now, if you measure standard of living, two people with different income or one person earning double than someone else does not mean he is leading a life that is twice better than that fellow. ऐसा नहीं है. इसीलिए जो जो वेल्थ बढ़ती है उसके साथ उससे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में कॉन्ट्रीब्यूशन कम हो जाता है. विद द राइज इन वेल्थ, इंक्रीज इन द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इज वेरी स्मॉल. दैट इज वाई दे टेक द लॉग वैल्यू. Log value of income. So maximum log value, sorry, actual log value of the income of that country, then log value of your minimum log value, then maximum country that has the highest income. Unka log value kya hai? Minus minimum value. Minimum country ne jitna minimum kitna score kiya hai, you get the score. In tino ka एवरेज निकाल दिया, उस कंट्री का स्कोर आ गया 0.60. दिस इज द स्कोर फॉर इंडिया. सिंपल है, ये याद रख लेना. एक्चुअल वैल्यू माइनस मिनिमम वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यू डिवाइडेड बाय मैक्सिमम वैल्यू माइनस मिनिमम वैल्यू. एंड फॉर इनकम पीपीपी बेसिस पे, परचेजिंग पावर पैरिटी बेसिस पे, जो भी पर पर्सन इनकम है, दैट फॉर दैट इनकम दे फाइंड द लॉग वैल्यू, लॉगरिथमिक वैल्यू. मैथमेटिक्स का कंसेप्ट है, they use this logarithmic value to find out the score for that country. ठीक है, याद रहेगा. What else? कुछ नहीं, बस ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट क्या है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स क्या है, what is the theme, work is the theme, right? Redefining work. India's score is 130. India's score is your 0.60, sorry, out of 1. And India's score is 1. India's ranking is 130. India's ranking is 130. ठीक है, याद रहेगा. अब मैं पूछता हूं आपको, कितना कैटेगरीज होता है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में कंट्रीज का? ऑल कंट्रीज आर डिवाइडेड इन 4 कैटेगरीज.
highly developed, developing, developed एंड योर एल डी सी. कुछ कंट्रीज होती है नॉट रिपोर्टेड है, उनका हम कुछ नहीं कर सकते, सॉरी, आउट ऑफ ऑर्डर. कंट्री भी आउट ऑफ ऑर्डर होती है, सोमालिया जैसी, जहां पार्लियामेंट भी कहां चलती है, एयरपोर्ट पे. ओके, इफ आई आस्क यू व्हाट शुड वी डू टू डेवलप योर कंट्री, टू डेवलप इंडिया, व्हाट शुड वी डू? ज्यादा दिमाग नहीं लगाने का, बोलने का, सर वी नीड टू वर्क ऑन थ्री एरियाज, हेल्थ, एजुकेशन एंड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. सो क्रिएट जॉब्स फॉर पीपल, गिव मोर इनकम, प्रोवाइड बेटर एजुकेशन एंड बेटर हेल्थ फैसिलिटी, इंडिया वुड बिकम डेवलप्ड. दैट्स इट, नो नॉनसेंस, फिनिश. नहीं तो ऐसे लिख दो, कोई कंक्लूजन नहीं लिखेगा. बी प्रिसाइज, टू द पॉइंट. ओके, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू.